हेलो बच्चा लोग, कैसे हैं आप लोग? आई होप डूइंग वेल। आई एम बैक अगेन, दैट इज विद माय चैनल, दैट इज लर्न विद गुरुजी। लर्न विद गुरुजी। यू हैव आई एम वेरी मच एंथुसियास्टिक बिकॉज यू लाइक माय वीडियो सो मच। इन लास्ट 28 डेज whenever I have start this chapter, the story of village Palampur, there are more than 100 likes in last 3 days. I am very much enthusiastic from this, and I hope again I am with you taking that chapter further, and I hope you will like this part so that this video also gain favor. This video also got a bumper likes, just like a previous video. So, back again, by don't wasting the time, again coming to the topic. But before going to the topic, just like, share and subscribe my channel, that is Learn with Guruji. Now, moving to further to the topic, the story of village Palampur. Now, in this story, we are starting with the next heading, that is farming in Palampur. Farming in Palampur. Now, tell me one, I have to tell you one thing. There is a difference between a word farming. Clear kar lijiyega ye word. Farming and agriculture. Is word ko clear kariyega. Farming means only cultivation of crops. Cultivation of crops only. Whichever crop, it may be commercial crops, it may be a cereal crops, it may be pulses, it may be oil seeds, but that is a farming. Agriculture, with this cultivation of crops, animal husbandry, poultry and other such activities are included in agriculture. This is a vast term. Agriculture is a vast term. ठीक है, बात क्लियर हो गई? एग्रीकल्चर जो है वो एक वास्ट टर्म है, बड़ी टर्म है। फार्मिंग जो है वो एक छोटी टर्म, फार्मिंग एक छोटी टर्म है। ठीक है, तो वी आर डूइंग द फार्मिंग इन पालमपुर। फर्स्ट पॉइंट इज, फर्स्ट जो आपकी बुक में हेडिंग दिया है, दैट इज लैंड इज फिक्स्ड। लैंड इज फिक्स्ड। Farming is main production activity in Palampur. 75% of people who are working are dependent on farming for their livelihood. मतलब कितनी families बताई थी मैंने आपको इसमें Palampur में? How many families live here? About 420 families live in village Palampur. And out of this 420 families, 75% of population, 75% people of this village directly depend on farming. Directly depend on farming for their livelihood. अब ये livelihood word क्यों होता है? Livelihood का मतलब क्या होता है? What do you mean by livelihood? Livelihood means to earn their living. How we earn their living? By getting a money, paisa earn karna. ठीक है? तो 75% of people in village Palampur earn their livelihood through farming. ठीक है? They could be farmers or farm laborers. अब farming जो है, ये जो 75% है, they can be of two types. Either they are the farmers,
or they can be a farm laborers. अब दोनों में क्या डिफरेंस है वो बताता हूं. फार्मर मीन्स विच हैव लैंड, जिनके पास अपनी लैंड होती है. दे वर्क ऑन देयर ओन लैंड, दैट इज नोन एज अ फार्मर. ठीक है, विच हैव देयर ओन लैंड, दे आर नोन एज द फार्मर्स. नाउ व्हाट आर फार्म लेबर्स? फार्म लेबर्स आर दोज विच वर्क ऑन अदर्स फार्म. फार्म लेबर्स आर दोज विच वर्क ऑन अदर्स लैंड, जो दूसरे के लैंड पर काम करते हैं और दे गिव देम मनी, वो उनको पैसा पे करते हैं. चाहे वो आपको जो है वो डेली बेसिस पे पे करें, चाहे वो आपको जो है वो किस पे, मंथली बेसिस पे पे करें. ठीक है, तो ये हो गया आपका फार्म लेबर एंड फार्मर्स. द वेलबींग ऑफ दीज पीपल इज क्लोजली रिलेटेड टू द प्रोडक्शन ऑफ द फार्म. अब इन 75% लोगों की जो वेलबींग है, वेलबींग मींस उनका लिविंग स्टैंडर्ड जो है वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, वो आपका इसके ऊपर डिपेंड करेगा, वो आपका इसके ऊपर डिपेंड करेगा, फार्म प्रोडक्शन के ऊपर डिपेंड करेगा. ठीक है, चाहे वो फार्म लेबर्स है चाहे वो फार्मर्स है, इन दोनों का ही जो आपका वेलबींग है वो आपकी फार्म प्रोडक्शन के ऊपर डिपेंड करेगा. आप बोलेंगे सर दोनों का कैसे? तो फार्मर्स की अगर ज्यादा क्रॉप होगी तो वो मार्केट में बेचेंगे, मार्केट में बेचेंगे तो उनकी भी अर्निंग होगी, और अगर जो फार्म लेबर्स हैं वो उनको काम तभी दे पाएंगे जब उनकी इनकम अच्छी होगी, तभी वो काम दे पाएंगे. तो इसलिए दोनों ही आपके जो है वो फार्म प्रोडक्शन के ऊपर डिपेंड करते हैं. But remember that there is a basic constraint in raising farm production. लेकिन farm production में एक सबसे बड़ा क्या है? बाधा है. और वो क्या है? Constraint है, वो बाधा है, रुकावट है. और वो क्या है? वो है land area under cultivation is particularly fixed. अब ये आपका पालमपुर विलेज था. ठीक है, ये नजर आ रहा है, ये पालमपुर विलेज है. इस एरिया में, इस विलेज पालमपुर में, ये वो एरिया है जिसमें आपकी फैमिलीज रहती हैं. ये एरिया मान लीजिए जो है ये आपका फार्मिंग एरिया है, इसमें ये आपका फॉरेस्ट एरिया है, और ये आपका जो है वो क्या बोल सकते हैं आप इसको, ये आपका जो है वो फॉरेस्ट, ये फॉरेस्ट एरिया आ गया, ये आपका फार्म एरिया आ गए, और ये बोल सकते हैं हम जो हमारे कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्स हो सकते हैं इसको हम, या फिर हम इसको जो है वो एक वर्ड बोल रहा है मेरे को वैसे इंग्लिश में, मैं हिंदी में समझा देता हूं आपको, जहां हम पशु वगैरह चराते हैं. ठीक है, सभी गांव के जितने रहते हैं नोन एज हाँ पास्चर लैंड्स बोलते हैं. ठीक है, पास्चर लैंड्स बोलते हैं. ठीक हो गया, तो ये पास्चर लैंड है, ये पास्चर लैंड है आपके. अब ये कि ये जो फार्म एरिया है, ये फार्म एरिया और नहीं बढ़ सकता, इट कैन नॉट बी इंक्रीज्ड. क्यों इंक्रीज नहीं करेंगे? क्योंकि फॉरेस्ट भी अपनी जगह इंपॉर्टेंट है, पास्चर लैंड भी अपनी जगह इंपॉर्टेंट है. अगर हम फार्म एरिया इंक्रीज करेंगे तो पास्चर लैंड कम हो जाएगा, और अगर हम फॉरेस्ट एरिया कम करेंगे तो फॉरेस्ट एरिया डिक्रीज हो जाएगा. और दोनों ही विलेज जैसे एरिया में है, दोनों ही चीजें इंपॉर्टेंट है. ठीक है जी, इसलिए जो है ये आपका इंक्रीज नहीं कर सकता. सिंस 1916 पालमपुर देयर हैज बीन नो एक्सपेंशन ऑफ लैंड एरिया अंडर under farming 1960 से लेकर और आपके अभी तक 2000 कौन सा ये चल रहा है 2020 तक आपके जो है वो फार्मिंग एरिया में किसी भी तरह की कोई एक्सपेंशन जो है वो आपकी पालमपुर में नहीं हुई है. ठीक है, किसी भी तरह की कोई एक्सपेंशन नहीं हुई. ठीक है,
By then, some of the waste land in the village had been converted to cultivable land. तब से बस एक काम हुआ है, क्या? कल जो आपका वेस्ट लैंड था, वेस्ट लैंड मतलब जिसपे कल्टीवेशन नहीं हो सकती थी, वेस्ट लैंड जो था उसको जो है वो कल्टीवेशन के अंडर लाया गया, ठीक है? जो वेस्ट लैंड था उसको कल्टीवेशन के अंडर लाया गया है, ठीक है? इन विलेजेस हैव बीन कन्वर्टेड टू द कल्टीवेबल लैंड. There exists no further scope to increase farm production by bringing new land under cultivation. और इसके अलावा कोई भी जो है वो आपकी स्कोप नजर नहीं आता कि फार्म प्रोडक्शन को जो एरिया है उसको एक्सपेंड करके फार्म प्रोडक्शन जो है वो इंक्रीज की जा सके. इस बात का कोई स्कोप जो है वो विलेज पालनपुर में नजर नहीं आता. अब सबसे बड़ी बात आती है कि लैंड मेजर किस में होता है, हाउ वी कैन मेजर द लैंड. तो लैंड जो है वैसे अलग अलग एरियाज में लैंड जो है वो अलग अलग मेजर होता है, ठीक है? इस बात को ध्यान रखिएगा. अलग अलग एरियाज में जैसे हिमाचल की अगर मैं बात करूं तो हिमाचल में लैंड जो है वो कनाल्स में मेजर होता है. उत्तर प्रदेश में जो लैंड है वो आपका एकड़ में मेजर होता है, और बहुत सारे एरियाज में आपका जो है वो हेक्टेयर्स में लैंड मेजर होता है. लेकिन जो स्टैंडर्ड यूनिट है लैंड की, स्टैंडर्ड यूनिट जो मेजर करने की है, ठीक है, स्टैंडर्ड यूनिट जो है मेजर करने की जो गवर्नमेंट ने बताई है, दैट इज हेक्टेयर्स. क्या है? हेक्टेयर्स. हेक्टेयर इज द स्टैंडर्ड यूनिट फॉर मेजरिंग द लैंड. हेक्टेयर जो है वो लैंड को मेजर करने की स्टैंडर्ड यूनिट है. कहीं पे आपकी बीगास में मेजर होती है, कहीं आपकी कनाल्स में मेजर होती है, कहीं आपकी एकर्स में मेजर होती है, बट द स्टैंडर्ड यूनिट इज हेक्टेयर्स, ठीक है? अब नेक्स्ट हेडिंग आती है, इज देयर अ वे वन कैन ग्रो मोर फ्रॉम द सेम लैंड. क्या ये पॉसिबिलिटी है कि हम एक लैंड से, जो लैंड हमारे पास है, इतनी लैंड है हमारे पास, ये लैंड है हमारे पास पालनपुर में, इस लैंड से ज्यादा ग्रो कर सकें, कोई ऐसी पॉसिबिलिटी है? ठीक है जी, वो देखते हैं हम कि पॉसिबिलिटी है कि नहीं. इन द काइंड ऑफ क्रॉप ग्रोन एंड फैसिलिटीज अवेलेबल, पालनपुर वुड रिजेंबल अ विलेज ऑफ वेस्टर्न पार्ट ऑफ स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश. जिस तरह की क्रॉप्स ग्रो की जाती हैं, जो क्रॉप्स ग्रो की जाती हैं वहां पे, और जो फैसिलिटीज अवेलेबल हैं, उनको देखने से ऐसा लगता है कि ये जो पालनपुर है ये कौन से स्टेट का गांव है. ये जो स्टेट का गांव है वो है आपके उत्तर प्रदेश का. अब आपकी बुक में बोला वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, और वेस्टर्न उत्तर प्रदेश कौन सा है और ईस्टर्न उत्तर प्रदेश कौन सा है, ठीक है? तो बहुत सारे कंफ्यूजन्स आती हैं दिमाग में कि वेस्टर्न कौन सा और ईस्टर्न कौन सा. तो बिहार की साइड को जो है वो आपका ईस्टर्न उत्तर प्रदेश है, क्योंकि वो उस साइड को ईस्ट है आपका. और जो आपका आगरा का एरिया है या दिल्ली की साइड का जो एरिया है, नोएडा हो गया, फरीदाबाद आपका हरियाणा में, सॉरी नोएडा हो गया आपका, ग्रेटर नोएडा हो गया आपका, ये सारा का सारा एरिया आपका जो है वो गाजियाबाद हो गया आपका, आगरा हो गया आपका, ये सारा का सारा जो एरिया है वो आपका वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में आता है. तो मतलब ये जो एरिया है वो आपकी दिल्ली और जो आपका हरियाणा की साइड को एरिया है उस साइड पे, उस साइड को देखने पे उस साइड का विलेज जो है वो नजर आता है. All land is cultivated in Palanpur. No land is left idle. जितना भी लैंड है उनके पास उन सब पे वो कल्टिवेशन करते हैं और किसी भी लैंड को खाली नहीं छोड़ा गया, ठीक है? कोई लैंड आइडियल नहीं. ड्यूरिंग द रेनी सीजन खरीफ क्रॉप फार्मर ग्रो ज्वार एंड बाजरा. अब यहां पे ये दो बातें करता है. रेनी सीजन कब आता है, कौन से मंथ में,
ये आता है स्टार्टिंग इन द मंथ ऑफ जून एंड एंडिंग इन द मंथ ऑफ सितंबर, ठीक है, जून फर्स्ट में के वीक में स्टार्ट होता है और सितंबर 15 के आसपास एंड होता है, ठीक हो गया। तो दिस पार्ट दिस इज नोन एज अ रेनी सीजन, और इस सीजन में जो क्रॉप ग्रो की जाती है, जो जितनी भी क्रॉप ग्रो की जाती है नॉर्थ इंडिया में खासकर उन उस इस टाइम पर जो आपकी क्रॉप ग्रो होती है उसे हम बोलते हैं खरीफ क्रॉप। क्या बोलते हैं? खरीफ क्रॉप, ठीक है। खरीफ क्रॉप में जो है वो आपकी मेनली इस एरिया में दो क्रॉप्स ग्रो की जाती हैं, दैट इज ज्वार एंड बाजरा। कौन सी क्रॉप्स ग्रो की जाती हैं? ज्वार एंड बाजरा क्रॉप जो है वो की ग्रो की जाती है। दीज प्लांट्स यूज आर यूज एज कैटल फीड, इट इज फॉलोड बाय कल्टिवेशन ऑफ पोटैटो बिटवीन अक्टूबर एंड दिसंबर। उसके बाद जो है ये दोनों क्रॉप्स ज्वार और बाजरा जो है ये आपकी कैटल फीड के लिए यूज की जाती है। कैटल फीड मतलब पशुओं को चारा के रूप में यूज की जाती है। और जो है उसके बाद अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक जो है वो आपकी यहाँ पर मेनली आपकी जो है वो पोटैटो शॉप जो है वो ग्रो की जाती है। मेनली आपकी जो है वो पोटैटो शॉप क्रॉप जो है वो ग्रो की जाती है। इन द विंटर सीजन, अब नवंबर दिसंबर ये जो मंथ आते हैं इनमें जो आपका सीजन आता है दैट इज रबी सीजन। विंटर सीजन में जो खरीफ का सीजन, जो आपका क्रॉप का सीजन आता है वो होता है रबी सीजन। ध्यान से सुनिएगा, विंटर्स में जो एग्रीकल्चर का सीजन होता है वो कौन सा होता है? रबी सीजन। और रेन में या जो आपका मॉनसून होता है उसमें कौन सा सीजन होता है? उसमें होता है आपका खरीफ सीजन। तो कितने सीजन पढ़ लिए आपने? दो सीजन पढ़ लिए, रबी एंड खरीफ। दोनों में डिफरेंस क्लियर हो गया। रबी जो है इट कम्स इन द मंथ ऑफ विंटर्स दैट इज नवंबर और दिसंबर, एंड खरीफ कम्स इन द मंथ ऑफ जून एंड जुलाई। ठीक हो गया, ये हो गया आपका, ठीक है। फिर इस खरीफ और रबी सीजन में कौन सी मेनली क्रॉप ग्रो की जाती है? मेनली यहां पर जो है वो आपकी व्हीट क्रॉप जो है वो ग्रो की जाती है, गेहूं जो है वो ग्रो की जाती है। अब यहां पे आपको जो है वो क्वेश्चन पूछ सकते हैं। क्या क्वेश्चन पूछ सकता है? क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड डिफरेंशिएट बिटवीन द खरीफ सीजन एंड द रबी सीजन। ये क्वेश्चन बनता है वहां पे। तो क्या बोलेंगे आप, क्या डिफरेंस है? द खरीफ सीजन आर सोन इन द मंथ ऑफ रेनी सीजन। हाँ, खरीफ क्रॉप्स आर ग्रोन इन द मंथ ऑफ रेनी सीजन, वेयर एज द रबी क्रॉप्स आर ग्रोन इन द मंथ ऑफ विंटर सीजन। खरीफ में कौन सी क्रॉप को करते हैं? मेनली ज्वार एंड बाजरा जो है वो ग्रो की जाता है, जबकि रबी सीजन में मेनली कौन सी क्रॉप ग्रो की जाती है? व्हीट क्रॉप जो है वो ग्रो की जाती है, व्हीट क्रॉप जो है वो ग्रो की जाती है। ठीक हो गया, तो ये आपका डिफरेंस हो गया। फ्रॉम द व्हीट प्रोड्यूस्ड farmer keep enough wheat for the family consumption and sell the surplus wheat at the market at Raniganj. अब जब wheat produce होती है, क्योंकि यहाँ पे खरीफ में जो आपका कौन सी खरीफ? ज्वार और बाजरा, ये तो आपके cattle के काम आ जाती है, ठीक है, ये दोनों crops आपकी cattle के काम आती है। लेकिन जो wheat crop आपकी रबी season में grow होती है वो wheat crop आपकी जो है वो अपनी फैमिली के लिए वो लोग रख लेते हैं जितनी उनको साल भर की जरूरत होती है, और बाकी जो सरप्लस होता है, बाकी जो एक्स्ट्रा बच जाता है फैमिली को रखने के बाद, मान लीजिए मेरी फैमिली है और मुझे जो है वो पूरे साल में 2 क्विंटल गेहूं की जरूरत पड़ेगी और मेरे पास जो प्रोडक्शन है वो 4 क्विंटल की है, ठीक है, प्रोडक्शन 4 क्विंटल की है और मेरी जरूरत पूरे साल की 2 क्विंटल की है, तो मैं ये 2 क्विंटल अपने पास रख लूंगा और इस 2 में से 2 क्विंटल जो है वो मार्केट में बेच दूंगा। अब ये लोग कहां बेच? नाउ वन मोर क्रॉप इज ग्रोन इन विलेज पालमपुर दैट इज
शुगर की। और मैं आपको इसके बारे में एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि दिस इज द क्रॉप विच टेक्स 8 to 10 मंथ्स टू ग्रो, 8 से 10 महीने में ये क्रॉप आपकी ग्रो होती है, ठीक है। 8 to 10 मंथ्स दिस क्रॉप टेक्स टू ग्रो, 8 से 10 महीनों में आपकी शुगर केन जो है वो ग्रो होती है। और ये किस लिए ग्रो की जाती है? टू फॉर्म अ जैगरी। जैगरी क्या होता है बच्चे लोग? जैगरी क्या होता है? क्या होता है जैगरी? जैगरी होता है गुड़। गुड़ दो तरह का होता है, इस बात को ध्यान में रखना। दो तरह का कौन सा? एक होता है आपका लिक्विड फॉर्म में, मॉल्टन फॉर्म में, और एक होता है आपका जो है वो किस फॉर्म में? सॉलिड फॉर्म में। जो मॉल्टन फॉर्म में होता है वो आपका जैगरी होता है, ठीक है। द मेन रीजन व्हाई, और यहां पे अब देखिए फार्मर जो है वो आपकी कितनी क्रॉप्स उगा रहे हैं? द फार्मर्स आर ग्रोइंग 3 क्रॉप्स इन अ ईयर, ठीक है। कितनी क्रॉप्स उगा रहे हैं? 3 क्रॉप्स। क्यों क्यों उगा रहे हैं? व्हाई दे आर ग्रोइंग 3 क्रॉप्स इन अ ईयर? बिकॉज ऑफ दिस इरिगेशन फैसिलिटीज, ठीक है। इरिगेशन फैसिलिटीज, इरिगेशन फैसिलिटीज की वजह से दे आर ग्रोइंग 3 क्रॉप्स इन अ ईयर। अब जो है अब इरिगेशन और इलेक्ट्रिसिटी वहां पे पहले से अवेलेबल थी विलेज पालमपुर में, ये आप उसकी स्टोरी में पढ़ के आए थे, ठीक हो गया। तो पहले जो जो आपकी इरिगेशन थी वो कैसे की जाती थी? पहले जो इरिगेशन थी आपने देखा होगा, ये आपका मान लीजिए वेल है, ये कुआं है, और इसके आसपास बैलों की जोड़ी जो थी, ये बैल है, ये बैल की जोड़ी जो थी वो इस तरह से क्लॉकवाइज जो थी वो घुमाई जाती थी, और इससे जो था वेल से पानी निकलता था, और वो आपका जो था उससे इरिगेशन जो थी वो फील्ड्स की जाती थी। उसके बाद गवर्नमेंट ने पहला यहाँ पे ट्यूबवेल, इलेक्ट्रिक ट्यूबवेल, पंप से पानी निकाला गया और ट्यूबवेल्स पे पानी जो था वो सप्लाई किया गया। लेकिन फिर फार्मर्स ने देखा कि ट्यूबवेल से जो इलेक्ट्रिक ट्यूबवेल जो लगाए गए हैं उनसे जल्दी जो है वो इरिगेशन होती है। तो मैक्सिमम फार्मर्स ने जो यहाँ पे थे आपके पालमपुर में, उन्होंने सभी ने ट्यूबवेल्स जो थे वो लगाने शुरू कर दिए, ठीक है। यहाँ पे पालमपुर में सभी ने वे ट्यूबवेल्स लगाने जो थे, इलेक्ट्रिसिटी ट्यूबवेल्स जो थे वो लगाने शुरू कर दिए। और बहुत जल्दी 1970s में ही ये सारा का सारा जो विलेज था, इसमें जो जितना भी लैंड आपका एग्रीकल्चर के अंदर था, आपकी बुक में वो 200 हेक्टेयर दिया गया, 200 हेक्टेयर लैंड जो था वो बहुत जल्दी आपका इरिगेशन के अंडर आ गया, ठीक हो गया। लेकिन हमारी इंडिया में इस तरह की इरिगेशन फैसिलिटीज जो है वो बहुत अच्छी तरह से अवेलेबल नहीं है। मैं आपको बता दूं कि इंडिया की अगर हम बात करें तो नॉर्दर्न प्लेन्स हमारे एक ऐसा एरिया है जहाँ पे इरिगेशन की फैसिलिटी अवेलेबल है। उसके अलावा जो कोस्टल एरियाज हैं वहाँ पे भी हमारे कुछ जो है वो इस तरह की फैसिलिटी, इरिगेशन की फैसिलिटी अवेलेबल है। लेकिन जो हिमालयन माउंटेन्स हैं हमारे, या जो आपके प्लेटो एरियाज हैं, वो आपके जो है उन एरियाज में इतनी अच्छी इरिगेशन फैसिलिटीज आपकी डेवलप नहीं हो पाई है, और वहाँ पे हम जो है वो इस तरह की क्रॉपिंग 1 साल में 3 क्रॉपिंग नहीं कर सकते। अब इसमें एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, आपकी बुक में दिया है, दैट इज मल्टीपल क्रॉपिंग का मतलब होता है when we grow two or more than two crops in a year is known as a multiple cropping। जब हम साल में एक, दो या दो से ज्यादा क्रॉप्स ग्रो करते हैं तो उसे हम जो है वो मल्टीपल क्रॉपिंग बोलते हैं, ठीक हो गया। ये आपका 1 मार्क्स का क्वेश्चन है, और यही एक तरीका है जिसके थ्रू हम जो है वो फार्म प्रोडक्शन को जो है वो इंक्रीज कर सकते हैं। और
पालमपुर में तो हम पढ़ के आए हैं कि पालमपुर में जो है वो दो या दो से ज़्यादा एटलीस्ट टू क्रॉप्स तो वो लोग ग्रो कर ही रहे हैं। तो मैनी आर ग्रोइंग पोटैटोज एज द थर्ड क्रॉप इन पास्ट 15 to 20 ईयर्स, और बहुत सारे जो है वो तीसरी क्रॉप भी ग्रो कर रहे हैं जो दिस पोटैटो जो आपकी अक्टूबर से दिसंबर के बीच में ग्रो की जाती है, और पिछले 15 से 20 सालों में ये क्रॉप आपकी जो है वो ग्रो की जा रही है वहाँ पे। ठीक है जी, बाकी करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू वेरी मच, एंड बिफोर गोइंग आई विल वंस अगेन रिमाइंड यू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल दैट इज लर्न विद गुरुजी।